नमस्कार वेलकम टू रियल स्मिता किचन। आज तो शुक्रवार चलतु गोटे आज देखी ना गोटे चिकेन रोटे आइटम सेटा को भी आज मु करी तार मो पुअर आज परीक्षा सर सी करमती कौन कर चलतु देखी ना मुझे पाखे अच्छी कि सी तार आज कहला तार कर तार कर आशा करुँचे यही रेसीपीटा आपण मानक निश्चित भाव में भल लगे मो चैनल को लाइक शेयर कमेंट करूँ। आगु को नवरात्रि आसुची दसरा आसुची आहरी भल भल रेसीपी नहीं कि आपण मान पाखु नहीं आसबि। चलते देखी ना आज चिकेन रेसीपी केमती कौन लगुच देख ना आधे लुण हल्दी जिंजर गार्लिक आउ तेल बेसन टिके सब पकईकि आग कौन करेंगे चिकेन गुड़ाक एमती सब भाजी ने देख आज करुच्ची किए चिकेन हाय कौन कर चिकेन टिक्का मसाला आगे कौन कौन कर ना कौन मोला गुड्डू देखो तो चिकेन गुड़ा भी भाजी आसला कौन करेंगे सब गोटे जगह को एमती काढ़ी ने धरू थाली दल रियल स्मिता किचन को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर नव। देखो तो तेल पकईकि सोरष टे पकेबे तापर अदा रसुण पियाज खाली बाटी थे से मसला गुड़ा पकेबे तेजपत्र पकेबे मसला गुड़ा भल भाव में कषिकी पकईदे मसला गुड़ा भल भाव में कषि आज तार एग्जाम टिके सरी ब्रेक अच्छी तार पे मुंड खराब है से चिकेन रोसईटा कर आज चिकेन टिके मसला कहला कर देखो मसला भी हो गला चिकेन गुड़ा सब तादे पकईदे पकईकि 5 मिनट कषिया को छाड़े देखो तो ये चिकेन टिक्का मसला पूरा हो गला देखिए देख देखो मो पुअर चिकेन टिक्का मसला रेसिपी जदि आपण मानक भल लगे ताले निश्चिंत भाव में कमेंट करेंगे कमेंट रे जनइबे केमती है कौन है
ଜଣେଇବି ନିଶ୍ଚିନ୍ତ ଭାବରେ। ବାଏ। ଦେଖିଲେ ତ ସେ କେମିତି କ'ଣ କଲା, ସେଇ ହିସାବରେ ଆପଣମାନେ ବି ନିଜେ ଘରେ କରନ୍ତୁ। ଆଉ ଆମ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ଲାଇକ୍ ସେୟାର କମେଣ୍ଟ କରନ୍ତୁ। ରହୁଛି, ଆଉ ଗୋଟେ ନୂଆ ରେସିପି ସହ ବହୁତ ଶୀଘ୍ର ଦେଖା ହେବା। ନମସ୍କାର।